मेरे अलावा कोई और भी इस बजट में ये पीसी नहीं बना पाएगा दोस्तों, क्योंकि हर किसी को ये चीज़ें इतने कम रेट्स पे अवेलेबल नहीं होती हैं। तो आपके लेटेस्ट से लेटेस्ट गेम्स भी इस पीसी में लैग नहीं होंगी। एपेक्स लेजेंड, पबजी, GTA 5। अगर इसी तरह के आपको चीप पीसी बिल्ड्स चाहिए इतने कम रेट्स में और एकदम बेटर क्वालिटी विद वारंटी के साथ, हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल कंप्यूटर टेक। आज ये वीडियो हमने बनाई है एक स्पेशल पीसी बिल्ड के ऊपर। एक क्लाइंट है हमारे मिस्टर ईशान, ये हमारे यंगेस्ट गेमर। इनके पापा ने हमें सिर्फ बजट दिया 30,000 रुपए का फॉर एक पीसी बिल्ड के लिए, ताकि ये गेमिंग कर सकें। इस पीसी में हमने यूज किया है i3 9100F MSI H310 मदरबोर्ड, 8GB रैम, GTX 1060 3GB वाला वेरिएंट, 24 इंच डेल का मॉनिटर, सेकेंड हैंड कैबिनेट, सेकेंड हैंड PSU भी हमने सेकेंड हैंड लगाया है, एंटेक का 450 वॉट्स। और ये पूरा का पूरा कंप्लीट पीसी इंक्लूडिंग कीबोर्ड, माउस एंड ऑल द केबल्स, एक 240GB की SSD एंड एक 2 TB की हार्ड डिस्क फॉर गेम स्टोरेज के लिए। ये कंप्लीट पीसी सिर्फ तैयार हुआ है हमारा 30,000 रुपीज में। इस पीसी की परफॉर्मेंस एक i7-7700 पीसी जिसके साथ कि आप 1050 Ti या 1060 लगा के चलाएं, उस पीसी और इस पीसी की परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी इस पीसी की परफॉर्मेंस होगी कंपेयर टू एक i7-77 या फिर i7-6700 वाले पीसी से। इनफैक्ट अगर आप एक i5 8th भी यूज़ कर रहे हैं तो भी मैं आपको यही रेकमेंड करूँगा कि i3 91 के साथ जाएं। ये एक तो सस्ता है, सेकेंड थिंग परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट सेम है। तो आप देख सकते हैं इस पीसी के अकॉर्डिंग ये परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी दे रहा है। अभी आगे इस पीसी में बेंचमार्क्स भी करेंगे। सबसे आई गेस के 30,000 रुपए के अंडर ये सबसे बेस्ट पीसी है। हमने इसमें हर एक चीज नई नहीं लगाई है, क्योंकि ब्रांड न्यू में जाते तो ये सारा कुछ 30,000 के अंडर तैयार नहीं हो पाता। लाइक मैं रिफर्बिश्ड डीलर हूँ, तो आपको पता है कि MSI के मदरबोर्ड भी मुझे थोड़ा सा कंपैरेटिवली चीप प्राइसेस पे अवेलेबल हो जाते हैं, तो इसीलिए मैंने 310 का मदरबोर्ड यूज किया है इस बिल्ड में। हाँ, प्रोसेसर हमने ब्रांड न्यू लिया जो कि 6200 का मात्र नया है। रैम मैंने इसमें क्रूशियल की यूज करी है, क्योंकि कोर्सेर वेंजर्स और क्रूशियल में परफॉर्मेंस का डिफरेंस है बट प्राइस का भी थोड़ा ज्यादा डिफरेंस था, तो इसलिए मैंने क्रूशियल की रैम यूज करी है। SSD मैंने यूज लगाई है बिकॉज के SSD की लाइफ काफी अच्छी होती है, तो अगर यूज भी ले या नहीं भी ले तो कुछ खास फर्क नहीं पड़ता। हार्ड डिस्क भी मैंने यूज ही लगाई है, वो भी अच्छी कंडीशन की हार्ड डिस्क थी, हेल्थ 100% थी, तो हमने यूज हार्ड डिस्क को ही यूज ऑप्शन को बेटर समझा है। कैबिनेट में हमने एक एंटेक का यूज्ड कैबिनेट यूज करा है, बट लेकिन कंडीशन इसकी भी ज्यादा बुरी नहीं है, अच्छी है देखने में। मॉनिटर डेल का 24 इंच 1080p रेजोल्यूशन है, इसमें HDMI के थ्रू हमने डिस्प्ले आउटपुट ले रखा है। मॉनिटर भी हमने यूज करा है, हालांकि क्वालिटी इसकी भी ठीक है, ज्यादा बुरी मैं नहीं कहूँगा और एकदम बहुत अच्छी भी नहीं कहूँगा, बट फिर भी क्वालिटी इस प्राइस रेंज के हिसाब से ठीक है। तो कंप्लीट पीसी। हाँ, स्टील सीरीज का माउस और हेडफोन ये इस पीसी के बजट में इंक्लूडेड नहीं है, जस्ट बिकॉज के माउस ही सिर्फ 5,000 रुपए का और हेडफोन ही एटलीस्ट 7,000 रुपए के आसपास का बैठेगा, तो माउस और हेडफोन इंक्लूडेड नहीं है। वो हम एक नॉर्मल माउस और हेडफोन इसमें नॉर्मल माउस और कीबोर्ड यूज करने वाले हैं इस पीसी के साथ। तो 30,000 रुपए के बजट में ये अगर आपको पीसी बिल्ड कराना है तो आई गेस ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि इसमें 1060 ग्राफिक कार्ड है, तो आपके लेटेस्ट से लेटेस्ट गेम्स भी इस पीसी में लैग नहीं होंगी। एपेक्स लेजेंड, पबजी, GTA 5, इवन एंथम को भी हम देख सकते हैं। थोड़ा सा लो ग्राफिक्स करें तो एंथम भी खेली जा सकती है इस पीसी पे। अगर इसी तरह के आपको चीप पीसी बिल्ड्स चाहिए इतने कम रेट्स में और एकदम बेटर क्वालिटी विद वारंटी के साथ, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं फॉर पीसी बिल्ड्स। व्हाट्सएप मेरा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन के लिंक में मिल जाएगा। आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करिए, अपने पीसी की स्पेसिफिकेशन बताइए या फिर अपना बजट बताइए और मैं आपको बेस्ट पीसी उतने बजट में असेंबल करके दे दूंगा। पूरे नेहरू प्लेस मार्केट में भी आपको ये रेट नहीं मिल पाएगा। दूसरी चीज कि अगर हम सारी चीजें नहीं यूज करते तो भी ये चीज नहीं बन पाती, पर जिन चीजों से फर्क नहीं पड़ेगा यूज करने से इस पीसी में, वो चीजें हमने यूज ही रखी है। तो अगर आपको पीसी बिल्ड चाहिए तो प्लीज कांटेक्ट मी, नंबर मेरा व्हाट्सएप है, कॉल भी आप कर सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं इस टाइम GTA 5 खेल रहा है ईशान, और इस टाइम मैंने सारी सेटिंग्स को हाई पे रखा है। 1080p रेजोल्यूशन पे इस टाइम गेम चल रही है और कांस्टेंट 60 FPS आ रहा है, बिकॉज के मॉनिटर 60 हर्ट्ज का ही है, तो FPS उससे ऊपर जा नहीं सकती। बट इस पीसी के हिसाब से 30,000 रुपये का जस्ट ये पीसी है। आप देख सकते हैं परफॉर्मेंस कितनी अच्छी है इस पीसी की। रैम भी सिर्फ 8GB है इस पीसी के अंदर, और सारी गेम्स लेटेस्ट जो भी टाइटल्स हैं सारे गेम्स को ये 60 हर्ट्ज पे चला देगा ऑन हाई सेटिंग्स। कुछ गेम्स को वेरी हाई सेटिंग्स पे भी ये 60 हर्ट्ज तक चला सकता है बहुत ही आराम से। तो देखते हैं एपेक्स में कैसे FPS देता है ये गेम।
गाइस जैसा कि अब हम देख रहे हैं कि एपेक्स पे ये पीसी कैसा परफॉर्म कर पा रहा है। मैंने रेजोल्यूशन को 1080 पे रखा है और सेटिंग्स को हाई कर दिया है मैंने। अभी तो फिलहाल लोडिंग स्क्रीन पे तो ये 60 FPS कांस्टेंट दे रहा है। देखते हैं इन गेम भी कितने FPS दे पाता है ये। तो इन गेम एक बार के लिए फ्रेम ड्रॉप हुआ है 40 तक एंड देन अगेन 60 FPS आ गया है इसमें। देखते हुए नीचे जाके आई गेस ऊपर थोड़ा सा इतना ही रह रहा है, 30 से 35 के बीच में लाई कर रहा है FPS। देखते हैं जमीन पे उतर के कितने FPS देता है। जैसे जैसे ये लैंड करने वाला है उस तरह से FPS अब 40 के अबव 50 के अबव और अब कांस्टेंट 60 आने लग गई है FPS। तो ज़मीन पे उतरने के बाद एपेक्स में हाई सेटिंग्स 1080p रेजोल्यूशन पे सेटिंग्स जो है वो 50 से 60 के बीच में लाए कर रहे हैं। 50 से नीचे कहीं भी फ्रेम ड्रॉप नहीं हो रहा है। सिर्फ एयर में जो था वो फ्रेम ड्रॉप 40 से नीचे था, बट अब लैंड होने के बाद बिल्कुल भी लैगिंग नहीं है किसी तरह का। और फ्रेम रेट्स भी 50 to 60 मोस्टली 60 ही आ रहे हैं एपेक्स में भी। तो आप देख सकते हैं कि 30,000 रुपये का पीसी कितना वेल परफॉर्म कर रहा है इस बजट में। हाँ, इसमें ग्राफिक कार्ड जो 1060 3GB लगा हुआ है, अगर आप 1060 6GB भी लगवाना चाहेंगे तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, 3 से 4,000 रुपये का गैप आएगा सिर्फ, और इसमें 1060 6GB हो जाएगा। तो ये है पीसी 30,000 रुपये के बजट में बेस्ट परफॉर्मिंग पीसी है ये इस रेट में, क्योंकि इससे बढ़िया पीसी इस बजट में कहीं नहीं बन सकता। हाँ, दूसरी चीज़, मेरे अलावा कोई और भी इस बजट में ये पीसी नहीं बना पाएगा दोस्तों, क्योंकि हर किसी को ये चीज़ें इतने कम रेट्स पे अवेलेबल नहीं होती हैं। तो अगर आपको ये पीसी चाहिए तो कांटेक्ट कर सकते हैं आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पे। ओके, थैंक्स अ लॉट।